अस्सलाम वालेकुम। सो अभी हम अनबॉक्स करते हैं कुछ प्रोडक्ट्स जो कि मैंने थ्रिफ्ट स्टोर से शॉप करा है। तो सबसे पहले ये हुडी पर्पल कलर, और मेरे पास पर्पल में कुछ भी नहीं है, बैंगनी, तो ये पहला शायद प्रोडक्ट है। एंड दिस इज़ फ्रॉम H&M, बहुत ही अच्छा है। चलिए इसको पहन के देखते हैं। या इट्स गुड, इजंट इट? सही है ना? ओके, नेक्स्ट हम करते हैं अनबॉक्स। सो ये है एक क्या कहते हैं, वुडन मसाला कंटेनर, हम कहेंगे मसाला रखने का एक डब्बा है, बट वुडन है, ऊपर से ग्लास है ट्रांसपेरेंट। सो ये देख लीजिए, इसमें 9 खाने हैं, तो बहुत कुछ रख सकते हैं। और इसके साथ ये चम्मच भी है मसाले डालने के लिए। तो मैं इसको मसाले के लिए यूज़ नहीं कर रही हूँ, बट आई एम यूजिंग इट फॉर ड्राई फ्रूट्स। हियर यू सी, इस 9 इन डब्बों में मैंने ड्राई फ्रूट्स भर दिए हैं। अब एक और चीज़ अनबॉक्स करते हैं। ये भी थ्रिफ्टेड है, एंड दिस इज़ एन ऑलिव और अ ग्रीन कलर स्वेटर, हम कहेंगे। सो दिस इज़ अगेन फ्रॉम H&M, बहुत ही अच्छा है। और एक और है, एंड दिस इज़ अगेन स्वेटर या स्वेट शर्ट कुछ होगा, या इट्स अ स्वेटर, नेटेड स्वेटर। सो ये काफ़ी वार्म है एक्चुअली। लाते टाइम मैंने देखा था, तो अभी विंटर आ गया तो ऑब्वियसली वार्म स्वेटर्स चाहिए। सो दिस इज़ दैट स्वेटर, मरून इन कलर, और दिस इज़ अगेन फ्रॉम H&M। सो चलिए इसको पहन के देखते हैं। या हियर इट गोज़। सही है ना? ओके, आई लाइक इट। थैंक यू, बाय बाय।